हेलो गाइस, ये है सौंफ का पौधा। ये जो फूल पीले कलर के फूल दिख रहे हैं ये अभी छोटे हैं और कुछ कुछ सौंफ तैयार हो चुकी है। देखिए आप, ये सौंफ अभी कच्ची है। जब ये सूख जाएगी तब ये खाने लायक तैयार हो जाएगी। देखिए आप, ये बहुत सुंदर दिखता है सौंफ का पौधा। सौंफ का पौधा गुच्छों में तैयार होता है। देखिए आप, ये मैंने हाथ में पकड़ा है, ये सौंफ ही है, कच्ची सौंफ। देखिए आप, ये कुछ दिनों में सूख जाएगी और खाने लायक हो जाएगी। धन्यवाद।